हेलो दोस्तों, आज आया है मेरे पास i3 सिस्टम असेंबल के लिए। उसके लिए आज देखिए, इस पे 256 SSD कांस्टेंट का है। बहुत बढ़िया क्वालिटी है इसका। ये कांस्टेंट का 4 GB रैम लगेगा, i3 प्रोसेसर लगेगा और ये 61 बोर्ड लगेगा। आज आप लोग को बताऊंगा असेंबल कैसे होता है। वीडियो पे बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और लाइक कर दें। देखिए, ये पहले 61 बोर्ड है। इसका अनबॉक्सिंग देख लीजिए। इस पर एक रहता है मेन्यू इसका, ये रहा। एक CD रहता है, एक पैनल कोड रहता है, एक SATA केबल है। ये आप देख लीजिए। क्वालिटी की बात किया जाए तो 61 बोर्ड अच्छा क्वालिटी में आता है। जेब्रॉनिक्स की क्वालिटी भी अच्छा है। इस पर NVMe सपोर्टेड भी है। आपको आज अनबॉक्सिंग भी इसका दिखा रहा हूँ। ये देखिए इसका क्वालिटी। ये आपका 61 बोर्ड है। आपका इस पर आपका NVMe ये देख सकते हैं। NVMe M2 भी सपोर्ट कर सकता है इस पर SSD। अब ये देखिए, सबसे पहले इस पर प्रोसेसर जाएगा। ये i3 का 3rd जनरेशन प्रोसेसर है। ये 4 GB रैम जाएगा इस पर कॉन्स्टेंट का DDR3। ये देखिए CPU फैन है। ये फैन CPU फैन है। ये जाएगा आपका प्रोसेसर पे के ऊपर। ये बहुत इजीली लग जाता है, क्लिपिंग सिस्टम है। ये देखिए, ये प्रॉपर आपका फैन लग चुका है। तो कनेक्ट कर दें। ये आपका बोर्ड तैयार हो गया, रेडी हो गया। अब इसको इस पर आपको कैबिनेट एक लेना है। कैबिनेट आपको दिखाता हूँ कौन सा लगेगा इस पर। ये देखिए, जेब्रॉनिक्स का ये कैबिनेट है। बहुत बेहतरीन कैबिनेट है ये। इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। देख लीजिए, इसका मॉडल ये रहेगा। आगे से लुक इसका देख लीजिए। और कैबिनेट का बेहतरीन लुक है, अच्छा लुक है, प्लेन है। ये आपका 2 USB पोर्ट, साउंड पोर्ट, ये पावर ऑफ ऑन, ये रीसेट। ये इसका आगे का पैनल देखिए, बहुत बेहतरीन है।
इसी पे आज कैबिनेट पे आज मैं असेंबल करूँगा। आपको तो बोर्ड वगैरह दिखा चुका हूँ, और इस पर फिटिंग करना है। वीडियो पे बने रहें। इसके नीचे दो नट है, इसको पहले खोल लें हाथों के द्वारा, या पेचकस से भी आप खोल सकते हैं। ये नट दिया हुआ रहता है इसी से, इसके कैबिनेट पे ऑलरेडी। इसी से आज ये बोर्ड को कसना है। तो सामने कर लेता हूँ जैसे आप लोगों को प्रॉपर दिखे। सबसे पहले इस सब पे स्क्रू टाइट करना है। स्क्रू को प्लास के माध्यम से अच्छे से टाइट कर लें। ठीक है, ये पैनल आएगा, ये मदरबोर्ड के साथ ही आता है। इसको पहले लगाना है। इसको आपको यहाँ पे लगाना है। ये बहुत इस तरीके से लग जाता है। आराम से बस इसको ऐसे करना, बैठा देना। देखिए इस पे ही SMPS लगेगा। ये कैबिनेट के साथ ही आता है ये SMPS। इसको लगाना
ये हो गया पावर सप्लाई, इसी से पावर पूरा सप्लाई करेगा इसको। इसको ऐसे करना है या इजीली यहाँ बैठ जाएगा, वैसे बैठा देना। इसके पीछे 4 स्क्रू होगा, देखते हैं। ये सेंटर आपका। अभी ये रहा मदरबोर्ड, जिसको हम लोग पहले से रेडी करके रखे थे। प्रोसेसर, रैम, फैन वगैरह लगा के इसको आप इस पर असेंबल करना है। इसको देख सकते हैं, इस तरह बैठाना है। नट के माध्यम से कस देना है बॉडी में। ये हो गया फिट। अब इसे कनेक्ट करना है एसएमपीएस का कनेक्टर को, ये इस पे जाएगा ये। देख सकते हैं इस तरह बैठ जाएगा ये। ये यूएसबी और ये ऑडियो का जैक है, जो कि यहाँ पॉइंट दिया हुआ है आपका मदरबोर्ड में। ये रहा साउंड का और ये रहा यूएसबी का। यहाँ आप इसको लगा सकते हैं।
ये लग के तैयार हो गया है कनेक्टर। अब इस पर SSD लगेगा। ये SSD लगेगा। ये देख सकते हैं, ये 256 GB SSD है, SATA है। ये लगाऊंगा इस पर। ये हम लोग सेट करेंगे यहाँ पे, इस जगह पे सेट होगा ये स्क्रू के ज़रिए। अच्छे तरीके से कस गया है नट। अब इस पर कनेक्ट करना है हम लोग को ये SATA केबल। पावर के लिए पावर SATA केबल है वो। ये देख सकते हैं ये सेट हो चुकी है। और एक ये होगा ऑडिक SATA केबल, ये ब्लैक वाला, ये एक जाएगा। और एक जाएगा मदरबोर्ड में। दे सकते हैं। ये हो गया पूरा कंप्लीट प्रोसेसिंग। और ये जो तार वगैरह है ये सबको टेप या कोई भी टैग वगैरह से बांध दें, जैसे कि डिस्टर्ब नहीं करे। टाइम है, इसे मैं बांध देता हूँ उसे। ये देख सकते हैं अच्छे से हो गया ये कवर। अब इसका ढक्कन हम लोग लगा देते हैं। ये जो दो स्क्रू में हम लोग खोले थे फर्स्ट टाइम, इसको कस दे।
ये देखिए, ये CPU हम लोग का तैयार हो चुका है वर्क करने के लिए। अब इस पर हम लोग को विंडोज़ चढ़ाना है। विंडोज़ चढ़ाने के लिए चैनल पे विंडोज़ कैसे चढ़ाया जाता है वो पहले से वीडियो अपलोड है, उसको जाके देख सकते हैं आप लोग। बाकी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।